एक जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। वह उड़ने में बहुत अच्छी थी, लेकिन एक दिन तेज आंधी आई और उसने अपने घोंसले को नष्ट कर दिया। चिड़िया बहुत दुखी हुई और उसे लगा कि अब वह दोबारा घोंसला नहीं बना पाएगी। तभी उसके दोस्त एक तोता ने उसे समझाया, तुम्हें अपने आप पर विश्वास करना चाहिए। तुमने पहले भी घोंसला बनाया है, तुम फिर से बना सकती हो। चिड़िया ने तोते की बात मान ली और खुद पर विश्वास करते हुए फिर से मेहनत से घोंसला बनाना शुरू किया। कुछ ही दिनों में उसने पहले से भी अच्छा घोंसला बना लिया। तब चिड़िया ने समझा कि अगर इंसान या जीव खुद पर विश्वास करें और कठिनाई में हार न माने तो वे हर मुश्किल को पार कर सकते हैं। सीख खुद पर विश्वास और मेहनत से सब कुछ संभव है।